आपने वहाँ पे कहते हैं कि टिकट, मैं टिकट चेकिंग में था और मैं रोज़ 1000 आदमी से रोज़ हमारा पाला पड़ता था। वही कह रहा हूँ। तो आपने यहाँ तक अभी तक 4-7 महीने में क्या आपका ऑब्जर्वेशन मेरा इतना एक्सपीरियंस था पब्लिक के बीच में कि मैं आदमी को देख करके पहचान जाता था कि भाई किस तरीके का आदमी है, कैसे है, क्या चाहता है। मंशा तक भी हम पहचानते थे कि भाई ये एक्सपीरियंस था हमारा। तो हमने यहाँ पर खूब भक्तों को भी देखा, ऐसे ऐसे गरीबों को देखा जो पूरी मनोभाव से भक्ति से लगे हुए सीताराम का जाप कर रहे लगातार। और यहाँ पे पूरे वातावरण के अंदर राम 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 ही हो रही थी। तो मतलब मन ऐसा लगता था, रोंगटे खड़े हो जाते थे कि यार रात को भी यदि नींद खुलती है 2:30 बजे तो राम राम सीताराम की आवाज़ आ रही है।